हेलो चिल्ड्रन, मैं जयश्री माप्टे आज आपको इंग्लिश सब्जेक्ट सिखाने वाली हूँ 4th स्टैंडर्ड का और उसका नाम है रेन इन द नाइट। मैं लेसन स्टार्ट करने के पहले पेरेंट्स को कहना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसकी वजह से आपको नई नोटिफिकेशन भी मिलेगी। लेट्स रीड पोएम। Raining all night long, sometimes loud, sometimes soft, just like a song। देखिए यहाँ पे फर्स्ट आंसर में क्या दिया है, रेन जो हो रही है बारिश, वो कैसे रात भर हो रही है, रात भर बारिश हो रही है, वो भी कैसे समटाइम्स लाउड कभी ज़ोर से हो रही है, समटाइम्स सॉफ्ट कभी धीमे से हो रही है, रिमझिम गिरते ना, तो बारिश का जो आवाज़ आ रही है पानी का टप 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 गिरता है, कभी ज़ोर से हो रहे है, कभी स्लो हो रही है बारिश, तो कैसा लग रहा है जैसे कोई गाना गा रहे। किसको लग रहा है ऐसा? अपने जो पोएट्री है अमेलिया, तो उनको ऐसा लग रहा है। देयर, अभी सेकेंड स्टांजा, देयर विल बी रिवर्स इन द गटर्स एंड लेक्स अलॉन्ग द स्ट्रीट। वहाँ पे क्या हो रहा है अभी? गटर्स मतलब नाले पानी से बहेंगे अभी, मतलब जैसा और बारिश गिरे हो तो क्या होएगा, बहेंगे। और रिवर्स के जैसे मतलब पानी इतना होएगा कि वो गटर नहीं दिखाई देंगे, कि जैसे कोई रिवर्स बहता है ना वैसा दिखेगा। एंड लेक्स अलॉन्ग द स्ट्रीट, रोड पे मतलब सड़क पर बहुत पानी होने की वजह से क्या होएगा, वहाँ पे तालाब बन जाएगा। इट विल मेक अवर लेज़ी किटी वॉश हिज लिटिल डर्टी। वो किटी, जो लेज़ी किटी क्या करेगी, अपने गंदे पैर है ना उस पानी में धोएगी। अभी थर्ड स्टांजा, द रोजेस विल वेयर डायमंड्स लाइक किंग्स एंड क्वींस एट कोर्ट। जब भी बारिश होती है तभी आप देखते हैं बारिश के बूंद जो फ्लावर्स पे गिरते हैं, आपने देखा होगा, उससे क्या होता है, फ्लावर्स पे डॉट डॉट ऐसा पानी दिखता है ना, पानी की बूंद, तो कैसे चमकते हैं एकदम डायमंड की तरह। कैसे चमकते हो? कोर्ट में, दरबार में राजा रानी बैठते हैं तो उनकी कैसे एक शाइनिंग रहती है, क्योंकि वो लोग क्या गोल्डन डायमंड ऐसे पहनते बैठते हैं, तो कैसे चमक रहते हैं। उसी तरह वो चमक किस में दिखेगा? रोजेस के ऊपर। बट द पेंसिस ऑल गेट मडी बिकॉज दे आर सो शॉर्ट। अब ये पेंसिस क्या है, ये जो फ्लावर है यहाँ पे, ये क्या होएंगे, बहुत गंदे हो जाएंगे, उस पर क्या कीचड़ उड़ेगा। बिकॉज दे आर सो शॉर्ट, क्योंकि उसकी हाइट देखो बहुत छोटे है ना वो दिखने के लिए, इसलिए वो गंदे हो जाएंगे। ऐसे पोएट्री कह रही है। पोएट्री अब क्या कह रही है, लास्ट स्टांजा, आई विल सेल माई बोट टुमारो इन वंडरफुल न्यू प्लेसेस। पोएट्री कह रही है कि मैं मेरा जो बोट है कल निकालूंगी इन वंडरफुल न्यू प्लेसेस, जहाँ पे नई नई जगह देखने जाऊंगी मैं। बट फर्स्ट आई विल टेक माई वाटरिंग पॉट एंड वॉश द पेंसिस प्लेसेस। तो पोएट्री क्या कहते हैं, ये जो वाटरिंग पॉट पहले ले गयो और ये जो पेंसिस प्लांट है उसके फेस धोएगी, क्लीन करेगी, ऐसा कह रही है। एक बार मैं रीड करती हूँ। रेनिंग ऑल नाइट लॉन्ग, समटाइम्स लाउड समटाइम्स सॉफ्ट, जस्ट लाइक अ सॉन्ग। देयर विल बी रिवर्स इन द गटर्स एंड लेक्स अलॉन्ग द स्ट्रीट। इट विल मेक अवर लेज़ी किटी वॉश हिज लिटिल डर्टी फीट। द रोजेस विल wear diamonds like kings and queens at court, but the pansies all get muddy because they are so short. I will sail my boat tomorrow in wonderful new places, but first I will take my watering pot and wash the pansies' faces. अभी हम यहाँ पे वोकैब देखते हैं। फर्स्ट है गटर्स। गटर मीन्स क्या? चैनल्स एट द एज ऑफ अ स्ट्रीट दैट कैरी ऑफ वाटर, मतलब नाला। पेंसिस, सेकेंड है पेंसिस मीन्स स्मॉल प्लांट्स और देयर फ्लावर्स। द फ्लावर्स हैव पर्पल, येलो और वाइट वेलवेटी पेटल्स। यहाँ पे दिखाई दिए ना आपको, पेंसिस का फ्लावर्स जिसे कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे अपना फर्स्ट लेसन फिनिश हो गया है। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। और पेरेंट्स, आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। आई विल मीट सून। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।